एक पेड़ के ऊपर एक काले कौवे का घोंसला था। वह काला कौवा बहुत ही आलसी और निकम्मा था। वह सारा दिन अपने घोंसले में सोया रहता, वहाँ कुछ काम भी नहीं करता था क्योंकि वह बहुत ज़्यादा ही आलसी था। वहीं उसके सामने वाले पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। बहुत ही परिश्रम करने वाली चिड़िया थी। चिड़िया अपने घोंसले पर बैठी हुई होती है। तभी वह सोचती है कि जल्दी मेरे बच्चे भी होने वाले हैं। मेरा हौसला बहुत ही कमजोर है, मुझे इससे पक्का बनाना चाहिए क्योंकि बारिश का मौसम भी आने वाला है। इस हालत मगर बारिश हो जाती है तो मुझे बहुत ही परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। यह सोचकर तूने चिड़िया अपने घर को पक्का बनाने में लग जाती है और वह सारा सामान इकट्ठा करती है जिससे कि चिड़िया का पक्का घर बन सकता था। वह जंगलों में जाती है और हर वह सामान लाने की कोशिश करती है जिससे कि उसका घर पक्का बन जाए। धीरे धीरे कोशिश करते हैं। चिड़िया ने अपना पक्का घर बना लिया था और अपने सारे अंडों को भी उसे पक्के घर में व्यवस्थित ढंग से रख दिया था। अब चिड़िया बहुत ही खुश थी क्योंकि चिड़िया का पक्का घर बन चुका था। एक दिन चिड़िया उसे आलसी कौवे के घर जाती है। कौवा अपने घर पर सो रहा था। वहाँ उसके भोंसले पर जाकर बोलता है, अरे कालू, कौवा इतनी भी क्या आलस करते हो भाई? अभी बारिश का मौसम आने वाला है, अपना घर पक्का बना लो, नहीं तो पछताना पड़ेगा। मैंने तो अपना घर पक्का बना लिया है, अब मुझे बारिश से क्यों समस्या नहीं होगी। अरे ओ चिड़िया, मेरा आराम खराब करने यहाँ भी आ गई। तू मुझे मत सिखा, मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। चल भाग जा, यहाँ से मुझे आराम करना है। अब जो होगा मैं देख लूंगा। कौवा की बात सुनकर वह चिड़िया निराश हो जाती है और कौवे से बोलता है, कौवे भैया, मैं तो तुम्हारा भला चाह रही थी। अगर तुम्हें कुछ मेरी बातों का बुरा लगा हो तो मुझे माफ कर देना। यह कहकर तो चिड़िया अपने घर की तरफ आ जाती है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और चिड़िया अपने घर में बैठी हुई थी। उसे एक ख्याल आता है कि अब मेरे अंडों में से बच्चे निकलने वाले हैं और वहीं दूसरी ओर बारिश का मौसम भी आने वाला है। मुझे अब बारिश के मौसम आने से पहले अपने बच्चों के लिए खाने का इंतजाम कर लेना चाहिए। यह सोचकर चिड़िया अपने घर से बाहर उड़ती हुई चली जाती है। वह घने जंगलों में दाना इकट्ठा करने के लिए चली जाती है। ट्यूनी चिड़िया अब प्रतिदिन जंगलों में दाना लेने जाती है। चिड़िया ने धीरे धीरे बहुत सारा दाना इकट्ठा कर लिया था। अब टोनी चिड़िया सोचती है कि इतना खाना मेरे बच्चों के लिए और मेरे लिए बारिश के मौसम में काफी होगा। इससे हमें परेशानियों का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। कुछ दिन बीत जाते हैं। कुछ दिनों बाद चिड़िया के घर दो छोटे छोटे बच्चे होते हैं। वही जंगल में जोरदार हवा चलती है और भयंकर बारिश हो जाती है। क्योंकि बारिश का मौसम आ चुका था और उसे भयंकर बारिश में चिड़िया को तो इतनी परेशानी नहीं होती है क्योंकि चिड़िया ने तो समय रहते अपना घर पक्का बना लिया था और खाने का इंतज़ाम भी कर लिया था। वहीं दूसरी ओर उसका लुक कौवे के घर में पानी घुस जाता है, जिसका घर घास के तीनकों से बना हुआ था। उसका गुस्से में पानी भर चुका था। कालू को बस सोचता है कि इस भयंकर बारिश में वह कहाँ जाए, इस तूफान से वह कैसे बचे। तभी उसे बुलबुल चिड़िया की याद आती है और वह सोचता है कि अरे क्यों नाम बुलबुल चिड़िया के घर चला जाऊं, वहां मुझे अपने घर में आने देगी क्योंकि चिड़िया ने हाल ही में अपना घर पक्का बना लिया है। उसके घर में मुझे कोई परेशानी भी नहीं होगी और मैं बारिश से भी बच जाऊंगा। यह सोचकर कालू कौवा बुलबुल चिड़िया की घर की ओर निकल जाता है। वह कौवा बुलबुल चिड़िया के घर के बाहर से आवाज देता है, वह बुलबुल चिड़िया, मेरी मदद करो। मेरे घोंसले में पानी भर चुका है, मुझे बहुत ठंडी लग रही है। कृपया मेरी मदद करो। चिड़िया बहन, मेरी मदद करो। चिड़िया बहन, मेरी मदद करो। बाहर जोरदार बारिश हो रही है, मुझे अंदर आने दो। चिड़िया अपने घर के अंदर थी। उसे यह आवाज सुनाई देती है। चिड़िया सोचती है कि यह आवाज तो कालू कौवे की है। उसे कालू भैया पर तरस आ जाता है और वह कालू कौवे को अंदर आने के लिए कह देती है, कालू भैया अंदर आ जाइए, नहीं तो आप बीमार हो जाओगे। और कल उसकी यह बात सुनकर
चिड़िया के घर के अंदर आ जाता है। चिड़िया उसे रहती है। अरे कालू भैया, जब तक कि बारिश का मौसम सही नहीं हो जाता, कोट, जब तक आपका घर फिर से नहीं बन जाता, आप मेरे घर में रह सकते हैं और आप मेरे घर को अपना ही घर समझकर रहना। आपको किसी भी प्रकार की किसी चीज की जरूरत हो तो आप मुझे बता देना। आप मेरे घर को अपना घर समझकर इसमें रहना। जैसी बारिश का मौसम चल जाएगा, हम आपके लिए नया घर बनाने में आपकी मदद कर देंगे। ठीक है बुलबुल चिड़िया, जैसा तुम्हें ठीक लगे। अगर आज तुम मुझे अपने घर में नहीं आने देती तो मुझे सर्दी हो जाती कि बारिश का पानी बहुत ज्यादा ही ठंडा है और मैं सारा जिला भी हो गया था। तुम्हारे घर में आकर मुझे सुकून की नींद आएगी। यहाँ का कर वहाँ काला कौवा हो जाता है। अगले दिन जब सुबह होती है तब बिल्कुल चिड़िया रहती है कि कौवे भैया, आप यहाँ मेरे बच्चों का ध्यान रखना। मैं दान लेने के लिए जा रही हूँ। जब तक आप मेरे बच्चों का ख्याल रखना, मैं आपके लिए भी दान ले आऊंगी। अरे हाँ बुलबुल चिड़िया, मैं हूँ ना, तुम डरो मत, मैं तुम्हारे बच्चों का ख्याल रख लूंगा। यहाँ कहकर बुलबुल चिड़िया जंगलों में गाना लेने के लिए चली जाती है। वहीं दूसरी ओर चिड़िया के घर में कालू कौवा कौवा चिड़िया के घर में था। वह सो रहा था। तभी चिड़िया की बिटिया जो कि छोटी छोटी थी वह शोर करने लग जाती है। तभी काला कौवा उन्हें कहता है, अरे मूर्ख चिड़िया, तुमने मेरी सारी नींद खराब कर दी। तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा, मैं यहाँ आराम कर रहा हूँ। अगर अब तुमने जरा भी मस्ती की तो मैं तुम्हें चल बहन के हवाले कर दूंगा। वह तुझे काट पीट कर खा जाएगी। यह बातें सुनकर चिड़िया की बेटी बहुत डर गई थी। अब जैसे ही शाम होती है और बुलबुल चिड़िया अपने घर वापस आती है, बुलबुल चिड़िया देखी है कि उसकी दोनों बच्चे बहुत ज्यादा ही डरे हुए होते हैं। वह समझ जाती है कि यह काम कालू भैया ने किया है। वहीं उसके घर का राशन भी कालू को हुआ चैट कर गया था। अब बारिश का मौसम भी चला गया था। टोनी चिड़िया ने कालू कौवे के लिए फिर से दिन रात मेहनत करके एक और नया घोषणा बना दिया और कालू कौवे के पास गई और बोली, कालू भैया, मैं अब तुम्हारे लिए नया घर बना दिया है। अब तुम उसे घर में जाकर रहना। अब तुम मेरे घर से चले जाओ। अब आप अपने खुद के घर में रहना। मैं दिन रात की मेहनत करके एक अच्छा सा घर आपके लिए बना दिया है। कालू को अपने नए घर में चला जाता है। लेकिन कालू कौवा बहुत ही आलसी हो चुका था। उसे घास के घोंसले में नींद नहीं आ रही थी। उसे चिड़िया के घर की आरामदायक रहने की आदत हो चुकी थी। उसे चिड़िया बना बनाया खाना खिला देती थी और वहाँ से आराम महसूस होता था। लेकिन कौवा का नया घर घास का बना हुआ था, इसलिए कालू कौवा फिर से चिड़िया के पास जाता है। चिड़िया बहन, मुझे बहुत जोर का बुखार हुआ है, कृपया तुम मुझे अंदर आने दो। चिड़िया समझ जाती है कि यहाँ सर पर बहाना बना रहा है क्योंकि इसका मन वहाँ नहीं लग रहा है। चिड़िया उसे अंदर आने से मना कर देती है। फिर काला कौवा अपने घोंसले पर चला जाता है। फिर अगले दिन वह फिर से चिड़िया के घर जाता है और बोलता है कि चिड़िया बहन, मेरे गुस्से में सांप आ गया है, आप मेरी मदद करो। लेकिन चिड़िया मना कर देती है। फिर अगले दिन का हुआ नहीं करके अपना भी एक आरामदायक घर बना लेता है और इसमें खुशी खुशी रहने लग जाता है। चिड़िया यहाँ सब कुछ देखकर बहुत खुश हुई और वापस कालू कौवे के पास जाकर बोली, कालू भैया, यही तो मैं चाह रही थी कि आप मेहनत करना सीख जाओ। और फिर वह खुशी खुशी रहने लग गई।